Good morning, class 4th class. This is your English literature book. And today we will start chapter 9th, A Crow in the House, written by Ruskin Bond. Class, this is a story about a crow who creates many problems for the family. Okay? So in this chapter, we will learn about helping animals and caring for them. It means we should care or help animals if they are in problem. See the kind of bond which develops between humans and their pets. Learn the use of who and which and understand subject and verb agreement. Clear? This is a short introduction of the story. Have you ever taken care of an injured animal or bird? Class, here the writer is asking a question that have you ever taken care of an injured animal or bird? Injured means? जिसको कोई चोट लगी हो जो घायल हो तो क्या आपने कभी किसी एनिमल का या बर्ड का केयर किया जिसको कहीं कुछ चोट लगी हो जो इंजर्ड हो घायल हो इन दिस स्टोरी अ बॉय कम्स अक्रॉस एन इंजर्ड क्रो एंड डिसाइड्स टू टेक केयर ऑफ इट फाइंड आउट व्हाट हैपेंस आफ्टर द क्रो रिकवर्स क्लास इन दिस स्टोरी देयर इज अ बॉय हु टेक केयर द इंजर्ड क्रो टू मच But after some time, crow creates too much problem for the family. Okay, so from here, the story started. A young crow had fallen from its nest and was fluttering about on the road, in danger of being crushed by a car or a tanga, or being seized by a cat before I brought it home. It was in a sorry state. Sorry state is bad state. Bad condition, beak gaping and head drooping. We did not expect it to survive, but my grandfather and I did our best to bring it around. We fed it by gently pressing its beak open to allow it to swallow. The young crow was soon on its way to recovery. So, in this story, there was a crow who was injured and fallen on the road. Okay, he was fell down from its nest and fluttering on the road. It was in very bad condition and also had a danger of crushing and other also eaten by other animals also. So a boy took it to his home where he and his grandfather did a lot of care for its recovery and good health. ओके क्लास ये जो स्टोरी है एक क्रो के बारे में है जो कि एक दिन क्या हुआ अपने नेस्ट गिर करके रोड पे पड़ा हुआ था जो फड़फड़ा फटरी मीन्स फड़फड़ा उसके जो विंग्स थे वो हिल रहा था बहुत तेज ठीक और उसको रोड पे पड़ा था उसको खतरा था किस चीज का खतरा था कि हो सकता है कोई कार या टांगा उसको कुचल दे या कोई जानवर या कैट को इसको पकड़ के लेते जाए खाने के लिए तो क्या किया एक बॉय जा रहा था एक लड़का जा रहा था उसने उसको लेकर के अपने घर आया उस समय जो क्रो था वो बहुत ही बुरी कंडीशन में था ठीक तो उस बॉय ने उसके दादाजी ने उसके खूब अच्छे से केयर की वो क्रो खा तक नहीं पा रहा था तो उसने क्या किया अपने हाथ से उसकी चोंच को खोल के उसमें खाना देते थे ताकि वो खा सके और धीरे धीरे जो क्रो था वो ठीक होने लगा ही वॉज ऑफर्ड हिज फ्रीडम बट डिड नॉट टेक इट इंस्टेड ही मेड हिमसेल्फ At home in our house. My grandfather, Aunt Mabel, and even some of grandfather's pets objected to it, but there was no way we could get rid of the crow. The crow took over the administration of the house. We were not sure if it was a male, but we named it Caesar. So after the boy and his grandfather's caring, the crow recovered very soon. The crow was totally free to go from the house, but it did not want to go from the house and made himself a home in that house. All the members and pets of that family did not want the crow, but they were failed to get rid from it. It was behaved like a master of the house, and the boy named Crow that सीजर ओके द बॉय नेम्ड द क्रो सीजर ठीक क्लास यहाँ पे जब वो क्रो ठीक होने लगा दोनों की देखभाल से
तो उसको पूरी फ्री छूट थी कि वो उड़ के अपना जा सकता है बाहर। लेकिन वो क्या किया, वो जो क्रो था वो उस घड़ी में ही अपना एक खुद का एरिया बनाने लगा कि मेरा ही घर है ये, मैं एक तरह से मेंबर हूँ, मालिक हूँ यहाँ का। ठीक, उस घर में आंट मेबल रहती थी, ग्रैंडफादर रहते थे, और भी कुछ पेट्स थे। वो सब नहीं चाहते कि वो क्रो वहां रहे, लेकिन वो जो क्रो था वो एक तरह से अपने को मालिक के तरीके से, जैसे होता है, वो बिहेव करने लगा। ठीक, और वो वहां से नहीं जाना चाहता था, और ये भी श्योर नहीं था कि जो क्रो है वो मेल क्रो है कि फीमेल क्रो है। सो इसलिए उस फैमिली ने उसका नाम क्या रखा था, सीजर रखा था। उस क्रो का नाम क्या रखा गया था, सीजर। नेक्स्ट, सून सीजर वॉज ज्वाइनिंग अस एट मील टाइम्स बिसाइड्स फाइंडिंग हिज ओन ग्रब्स और बीटल्स इन द गार्डन। ही डांस अबाउट ऑन द डाइनिंग टेबल एंड गेव अस नो पीस टिल ही हैड बीन गिवेन हिज स्मॉल बाउल ऑफ मीट सूप एंड वेजिटेबल्स। सो हियर द क्रो वॉज डिस्टर्बिंग द फैमिली इन एवरीथिंग, एवरी टाइम, एवरी मोमेंट। इट वॉज ऑल्सो ज्वाइन देम एट मील टाइम, एट फूड टाइम। ही डांस्ड ऑन द डाइनिंग टेबल। ही डिड नॉट वॉन्ट टू सर्च एनी इंसेक्ट इन द गार्डन। सो द फैमिली गेव इट द हाउस फूड लाइक बाउल ऑफ मीट सूप एंड वेजिटेबल्स फॉर टू ईट द क्रो। ओके, अब वो जो क्रो था वो वहां से जाने का नाम तो ले नहीं रहा था, और बल्कि इतना परेशान करता था कि जब ये लोग खाना खाते थे, मील टाइम जब होता था, तो वो आके डाइनिंग टेबल पर बैठता था कि हमको भी जो तुम लोग खा रहे हो वही हम भी खाएंगे, तुम लोग साथ में बैठ के। और ना ही कि वो बाहर जाए, बाहर जो इंसेक्ट होते हैं, जो भी इस तरह के चीजों को जो क्रो खाते हैं उसको खाने के बजाय वो उन्हीं लोगों के साथ बैठ के उनके फूड आइटम्स को चाहता था खाना। और क्या करता था, जो डाइनिंग टेबल पर वो डांस करता था, परेशान करके एकदम रखा था। और इसीलिए जो फैमिली थी उन्होंने क्या किया, उसको एक बाउल में मीट हुआ, सूप हुआ, वेजिटेबल्स हुआ, जो भी उनके पास प्रोवाइड होता था उस क्रो को खाने के लिए देते थे। नेक्स्ट लाइन, ही वॉज ऑलवेज रेस्टलेस विजिटिंग अबाउट इन्वेस्टिगेटिंग थिंग्स। ही वुड हॉप अबाउट द टेबल टू एम्प्टी अ मैच बॉक्स ऑफ इट्स कॉन्टेंट्स और रिप द डेली पेपर और टू सेट्स ओवर टर्न अ वेस ऑफ फ्लड्स और टग एट द टेल ऑफ वन ऑफ द डॉग्स। दैट क्रो विल रून एस क्रम्बल्ड माई ग्रैंड मदर पिकिंग मैरी गोट्स ऑफ द कार्पेट। कांट यू कीप हिम इन अ केज। सो हियर दिस इज अ टोटली डिस्टर्बिंग मोमेंट ऑफ द क्रो। द क्रो वॉज टोटली रेस्टलेस, ऑलवेज मूविंग हेयर एंड देयर एंड सर्चिंग समथिंग। इट वॉज डिस्टर्ब देम ऑल द टाइम विथ इट्स नॉन सेंस एंड क्रिएटिविटी एंड एक्शन। सो वन डे ग्रैंड मदर से दैट कांट यू कीप हिम इन अ केज। अब जो वो जो क्रो था टोटल रेस्टलेस, कभी भी शांति से बैठे थे, कभी यहाँ कूदे, कभी वहां कूदे, कभी कुछ ना कुछ वो सर्च करता था, तो पूरे घर में वो एकदम आतंक मचा के रखा हुआ था। एक मिनट भी वो शांति से बैठने वाला नहीं, कभी कुछ गिरा दे, कभी कुछ इधर उधर कर दे। तो एक दिन क्या किया, दादी माँ ने गुस्से में कहा, क्या कहा, कांट यू कीप हिम इन अ केज, क्या तुम इसको पिंजड़े में नहीं रख सकते हो, उसको पिंजड़े में रखना चाहिए, हो सकता है थोड़ा शांति मिले, इनसे रिलैक्स मिले। नेक्स्ट, वी डिड ट्राई पुटिंग सीजर इन अ केज बट ही बिकेम सो एंग्री एंड ऑब्जेक्टेड विथ सच फायर्स कॉइंग एंड फ्लैपिंग दैट इट वॉज बेटर फॉर आर नर्व्स एंड पीस ऑफ माइंड टू गिव हिम द रन ऑफ द हाउस। ही डिड नॉट शो एनी इंक्लिनेशन टू ज्वाइन द अदर क्रोज इन द बनियान ट्री। ग्रैंड फादर सेड दिस वॉज बिकॉज ही वॉज रियली अ जंगली क्रो, अ रैवन ऑफ शॉट्स एंड प्रोबेबली फेल्ट कॉन्टेम्प्ट टूअर्ड्स ऑर्डिनरी क्रोज। बट इट सीम टू मी दैट सीजर हैड ग्रोन सो यूज टू लिविंग विथ ह्यूमन्स दैट ही हैड बिकम स्नोबिस एंड डिड नॉट विश टू मिक्स विथ हिज ओन काइंड। ही वुड इवन स्क्वैबल विथ हेरोल्ड द हॉर्नबिल। पर्चिंग ऑन टॉप ऑफ हेरोल्ड्स केज ही वुड पेक एट द बिग बर्ड्स फीट। हेरोल्ड वुड स्कोल्ड हिम एंड ट्राई टू कैच हिम थ्रू द बार्स। देयर इज अनदर पेट हु वाज हेरोल्ड, हुज नेम इज हेरोल्ड, एंड हु वाज हेरोल्ड, हेरोल्ड इज अ हॉर्नबिल। हॉर्नबिल मींस अ बर्ड विथ अ लॉन्ग डाउन कर्व बीक। ओके, अ काइंड ऑफ अ बर्ड। सो हियर, सो व्हेन द ग्रैंड मदर एडवाइज टू केज
to put him in the cage. The boy said, we try it. Okay, we try it to put him in the cage. But he did not want it. He became so angry and made too much disturbance for us. He also didn't show any interest to join other crows. And for this, grandfather said that it was a jungly crow. And it was totally different. Okay, it was feeling totally different from other crows. Okay, but according to the boy that he was, it had a habit to live with human beings and also having a feeling of proudly. Okay, he was feeling that it was too smart, too great. It was started fighting with other birds also. It was also disturbed Harold, a bird which was also in the house. Okay, so one day what happened? He was perching on the top of Harold's cage. Okay, he would peck on the big bird's feet. Harold was too angry. Okay, she scolded him and also tried to catch him from the bars. Okay, so this is the totally disturbing, not only for the family but also for the other pets. We did try putting Caesar in a cage. अब यहाँ पे दादी माँ ने कहा था ना इसको केज में रखो, तो उन्होंने क्या कहा फैमिली ने, उसके दादाजी ने, कि हमने ट्राई किया था इसको केज में रखने का, लेकिन ये केज में पिंजरे में डालने पे इतना गुस्सा हो जाता है, डिस्टर्ब करने लगता है, इतना तेज चिल्लाने लगता है, फड़फड़ाने लगता है, और जो थोड़ी मोड़ी शांति है उसको भी टोटल स्पॉइल कर देता है. ठीक, और यह दादाजी के हिसाब से ऐसा ये लगता है कि ऐसा ये क्यों करता है, क्योंकि ये जंगली क्रो है. ठीक, और ये दूसरे क्रो के साथ जो ऑर्डिनरी क्रो होते हैं उन लोगों के साथ घुलना मिलना नहीं चाहता है. ओके, बट अकॉर्डिंग टू द बॉय जो है यहाँ पे जो लड़का, उसको लगता है कि ऐसा क्यों करता है, क्यों, क्योंकि ये मोस्टली इंसानों के साथ रहा है और इसके अंदर एक स्नोबिश प्राउडली फीलिंग आ गई है कि मैं उतना महान हूँ, मैं तुम लोग तरह छोटा नहीं हूँ. ठीक, और ये दूसरे जो क्रो हैं उसके और काइंड के, उन लोगों के साथ मिलना जुलना नहीं चाहता है, वो बस फैमिली में रहना चाहता है लाइक ए फैमिली मेम्बर. ठीक, और उस फैमिली में एक और बर्ड है जिसका नाम हैरोल्ड है और एक हॉर्नबेल है, वो बर्ड है. ठीक, वो उसको भी परेशान करता है, उसके पिंजरे पे उधर चोच मारना, परेशान करना. एक दिन गुस्से में आई हैरोल्ड, वो उसको पकड़ना चाहती थी. ठीक, लेकिन वो बेचारी पिंजरे के अंदर थी तो क्या करती. नेक्स्ट, इन टाइम सीजर लर्न टू टॉक अ लिटिल as ravens sometimes do in a cracked throaty voice. He would sit for hours outside the window banging on the glass and calling hello, hello. He seemed to recognize the click of the gate when I came home from school and would come to the door with a hop, skip and a jump to say hello, hello. I had also taught him to sit on my arm and say kiss kiss while he placed his hand gently against my mouth. So here sometime the crow was trying to speak and talk like human beings, and that's why he sat down on the window and spoke hello hello to other person. Okay, whenever the boy come from the school, the crow knew it and came happily in a exciting manner to welcome the boy. It was too attached with the boy. Okay, class, यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो सीजर था, जो क्रो था, वो इंसानों की तरह थोड़ा मोड़ा बोलने की ट्राई करता था और क्या करता था, विंडो पे जाके बैठ जाता था. ठीक, और ग्लास जो था शीशा उस पर अपना आवाज करता था, अपनी बीक को ठोक वो करता था, बिट करता था. ठीक, और हेलो हेलो की आवाज निकालता था. ठीक, उसके बाद और जब भी वो बॉय, जब वो लड़का स्कूल से आ जाता था तो उसको सीजर को पता चलता था, वो हंसते खेलते कूदते हुए उसके पास पहुंच जाता उसको वेलकम करने के लिए और हेलो हेलो बोलता था. ठीक, और जो बॉय था उसने उस क्रो को सिखाया था, क्या सिखाया था, एक तो सिट ऑन
माय आर्म एंड से, कि मेरे आर्म पर बैठ जाओ, मेरे हाथों पर बैठ जाओ, और किस किस बोलना उसको सिखाया था। ऑन वन ऑफ आंट्स मेबल विजिट्स ही केम एंड सैट ऑन हर आर्म एंड क्रैकर किस किस। आंट मेबल वॉज डिलाइटेड एंड प्रोबेबली फ्लैटर्ड एंड लीन्ड फॉरवर्ड फॉर अ किस। बट सीजर्स अटेंशन हैड शिफ्टेड टू माय आंट्स ग्लीमिंग स्पेक्टिकल्स एंड पोकिंग एट देम विद हिज बीक। He knocked them off. Aunt Mabel was never a success with pets. So not last year, something happened wrong. What happened? One day when Aunt Mabel came to the house, the crow sat on her arm and showed it its affection. And also Aunt was happy with it. But suddenly it started poking with its beak on Aunt's gleaming spectacles. Okay? सो दिस वॉज ऑल्सो डिस्टर्ब द आंट। यहाँ पे क्या हुआ, एक दिन आंट मेबल जो थी वो कहीं से आई थी, तो क्या हुआ उनके पास जाता, उनके आर्म पर हाथों पर बैठ जाता, किस किस की आवाज करने लगता है। ठीक, तो आंट मेबल भी खुश हो जाती हैं उससे। लेकिन थोड़ी ही देर बाद आंट मेबल जो थे चश्मा लगाई थी, तो उसमें कुछ शाइन कर रहा था उनके चश्मा में से, तो उस पर वो पोक करने लगता, मतलब उस पर वो आवाज करने लगता है, बैठ कर लगता है। ओके, तो क्या होता है उससे, जो आंट मेबल को काफ़ी परेशानी होती है, वो उससे गुस्सा हो जाती हैं। ठीक, परेशानी कहाँ से, मतलब उसको कहाँ से पकड़ के लेते आए हो। सो क्लास हियर आई स्टॉप दिस स्टोरी, टुमारो आई कंटिन्यू फ्रॉम हियर। ओके, सो थैंक यू।